नमस्कार दोस्तों, मैं पवन फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं बेहतरीन एंटीबायोटिक के बारे में बात करना चाहता हूं और बताना चाहता हूं आपको सबसे खतरनाक एंटीबायोटिक के बारे में, जो सर्दी खांसी जुकाम वगैरह को एक ही बार में कंट्रोल कर लेगा। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। मेडिसिन से रिलेटेड और ड्रॉप से रिलेटेड और एंटीबायोटिक से रिलेटेड जानकारी आपको मिलती रहेगी। दोस्तों, सिफरऑक्सिम एसिडिल फॉर ओरल सस्पेंशन के बारे में बात कर रहे हैं। सबसे खतरनाक एंटीबायोटिक है। सर्दी खांसी जुकाम या गले में कफ चिपकना हो या किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो या घाव हो, कुछ भी हो, छोटे बच्चों के लिए सबसे रामबाण और खतरनाक एंटीबायोटिक है। आप एक बार इस्तेमाल करके देखो ये ड्रग, लेकिन डॉक्टर की सलाह जरूर ले लेना। धन्यवाद दोस्तों।